Good morning, student. My name is Avinash Ghorpade, and today we are going to learn very interesting poem, Animals. Animals, penned by Walt Whitman. Walt Whitman is a major figure in early American poetry. We all know that. In an age when all poetry was rhymed and metrical, Whitman made a break with a traditional and wrote a revolutionary new kind of a poetry. So what is new kind of a poetry? Actually, you know, most of the poet write poetry in a rhythmic form or by using a meter. Rhyming words are there. Okay, rhyming schemes are there. But Walt Whitman, is some sort of a revolutionary poet. He, doesn't believe in all these things. And he follow his own style. And now we all know that this is free verse. Free verse में ना rhythm रहता है, ना rhyming words रहते हैं, ना rhyming schemes रहती है. तो free verse में ये poem लिखी गई है. You have a freedom to write your own composition. इस तरह से वो poem होती है. Walt Whitman ने उस तरह से वो poem लिखी गई है. उसके बाद ये poem में basically क्या बताया गया है? इस poem में the poet tells us that he feels more at home with animals than humans. What he finds complicated and false. तो यहाँ उनका ये कहना है कि poet is more comfortable with animals than humans. तो वो क्यों उन्हें animals के साथ अच्छा लगता है और humans के साथ उतना अच्छा नहीं लगता, वो इस सभी चीजें इस poems में बताई गई है कि why they are superior than humans, why animals are superior than humans. Let us see the poem. पोएम का पहला स्टांसा मैं पढ़ने जा रहा हूँ. सभी चीजें के मीनिंग आपको पता नहीं जा रहा हूँ मैं. आप पेन पेंसिल लेके भी चीजों को नोट डाउन कर सकते हैं. आई थिंक आई कुड टर्न मतलब एक फॉर्म में से दूसरे फॉर्म में जाना. आई थिंक आई कुड टर्न एंड लाइव विथ एनिमल्स. आई वॉन्ट टू बी एनिमल्स एंड आई वॉन्ट टू लिव विथ एनिमल्स. दे आर सो प्लैसिड. प्लैसिड का मतलब होता है नॉट सो अपसेट, मतलब दे आर नेवर बीन अपसेट और दे आर नॉट अपसेट. And self-content. Self-content का मतलब होता है self-sufficient. These are all meanings are given in your textbook. No need to take any sort of efforts. I think I could turn. I want to be animal. I want to be live with animals. Okay, because they are so placid and self-content. Very simple and easy meaning of these two lines. Coming to the next lines. I stand and look at them long and long. मैं देख रहा हूँ एनिमल्स की तरफ बहुत देर से देख रहा हूँ. लॉन्ग एंड लॉन्ग दो वर्ड्स यहाँ यूज किए गए. इट्स अ रिपीटेशन. व्हेन वी यूज मोर देन वन वर्ड्स इन अ सेंटेंस, यू नो सेम वर्ड्स इन अ सेंटेंस, तो वो एक रिपीटेशन पोएम फिगर ऑफ स्पीच हो जाती है. सो आई स्टैंड एंड लुक एट देम लॉन्ग एंड लॉन्ग. दे डू नॉट स्वीट एंड वाइंड अबाउट देयर कंडीशंस. ये बहुत इंपॉर्टेंट सेंटेंस है. डू नॉट स्वीट. स्वेट का मतलब यहाँ सिर्फ पसीना नहीं होगा. स्वेट का मतलब यहाँ एफर्ट्स होता है, ट्राई करना होता है. वो उतना ट्राई नहीं करते या उतना पसीना नहीं बहाते. एंड वाइन अबाउट देयर कंडीशंस. और वो खुद के कंडीशन पे वाइन नहीं करते, मतलब कंप्लेन नहीं करते. व्हाट वी डिड दैट वी पुट द एफर्ट्स एंड वी केप्ट कंप्लेनिंग अबाउट अवर अचीवमेंट्स. वी केप्ट कंप्लेनिंग अबाउट द सर्कमस्टांसेस इन अवर लाइफ कि आई डिड सो मच हार्ड वर्क बट यू नो आई डिडंट गेट डिजर्विंग थिंग्स इन अवर लाइफ. So we complete such things in our life. But animals इस तरह के complaints नहीं करते. ये third line है. They do not sweat and whine about their conditions. They do not lie awake in the dark and weep for their sins. ये भी बहुत important है. Fourth line. They do not lie awake. वो रातों को जगते नहीं है और वो weep नहीं करते, मतलब रोते नहीं है about their sins. We are all human beings. What we do? We did so many wrong things in our life, in our day. And at the night, we regret over that and we could not sleep. We wake awake actually at night. So this is a quality of humans. That is why a poet doesn't like human beings and he likes animals. Because animals don't do such things. They don't commit any sort of sins. Sins का मतलब पाप होता है. कुठल्याच पद्धतीचे पाप ते करत नाही आणि म्हणून ते रात्री खूप आरामाने झोपतात. अनलाइक ह्युमन बीइंग्स असं त्यांचं म्हणणं आहे. नेक्स्ट, दे डू नॉट मेक मी सिक डिस्कसिंग देअर ड्युटीज टू गॉड. आणि ते जे दे का मतलब यहा जो है वो एनिमल्स है. दे डू नॉट लाय अवेक इन द डार्क अँड वीप फॉर देअर सिन्स. ये तो हो चुका आहे. दे डू नॉट मेक मी सिक डिस्कसिंग देअर ड्युटीज टू गॉड. वॉट वी डू ऑल ह्युमन बीइंग्स, we are always discussing about our duties to God. We have to praise them, we have to behave well,
we have to believe in God, we have to worship God, ये हम हमेशा ये बोलते रहते हैं. And we are making seeks to others. ऐसे, लेकिन animals ऐसे कभी नहीं करते. They never discuss about gods and worship and all. इस तरह से उनका ये कहना है यहाँ. Then, not one is dissatisfied. ये sentence बहुत important है. Animals में कोई भी dissatisfied नहीं है. Not one is demented with the mania of owning things. तो कोई भी वहां डिससेटिस्फाइड नहीं एनिमल में. एंड नॉट वन इज डेमेंटेड विद द मैनी ऑफ ओनिंग थिंग्स. और उनमें कोई भी क्रेजी नहीं है अबाउट ओनिंग थिंग्स. अनलाइक ह्यूमन बींग्स वी आर ऑलवेज डिससेटिस्फाइड. इफ यू गेट कार वी वॉन्ट बंगलोज और वी वॉन्ट यू नो मोर देन दैट. इफ यू गेट यू नो 60% वी वॉन्ट 90% और 100% लाइक. सो वी आर ऑलवेज डिससेटिस्फाइड. But animals are not. Another thing is that we are, you know, we have a mania of owning things. Now we have a smart, you know, small phones. So then we want a big phones, like we want Apple. So we have a, and we also show to others the things we purchase. You know, we are so interested to show the peoples like how rich we are. So yeah, this is a tendency of a human beings. We all know that. ये भी important सा aspect है. इसमें ये बहुत important है. Mania का मतलब craze होता है. उसके बाद no one kneels to another nor to his kind that lived thousands of years ago. Meaning आपको समझने में difficult लगेगा लेकिन simple meaning है इसके. Not one kneels. Kneels का मतलब यहाँ शरण जाना, घुटने टेकना. Not one kneels to another. घुटने टेकना मतलब यहाँ कोई भी किसी को बहुत follow नहीं करता है. जैसे हम फॉलो करते हैं हमारे ह्यूमन बींग्स में, इतना फॉलो नहीं करता किसी को. नॉट टू हिज काइंड दैट लिव्ड थाउजेंड्स ऑफ इयर्स अगो. या फिर कोई बहुत बढ़िया पर्सन बहुत सालों पहले हुआ है, उसी को पूछते पूछते वो नहीं रहते. हाँ, उसके थॉट्स या उसके बिलीव्स वो इम्प्लीमेंट करते हैं अपने लाइफ में, लेकिन उसकी पूजा नहीं करते, ऐसा उनका कहना है. तो ये भी इम्पोर्टेंट पॉइंट है यहाँ. जो थाउजेंड्स ऑफ ईयर कई हो चुके हैं कोई ग्रेट पीपल्स, उनकी पूजा वो करते नहीं रहते ऐसे. Not ये यहाँ पे भी मुझे एक लग रहा है कि not one is dissatisfied. ये hyperbolic statement है. कोई भी satisfied नहीं है, ये हो ही नहीं सकता. कोई भी satisfied मतलब नहीं है, मतलब हर लोग satisfied, ऐसे उनका कहना है. हर लोग satisfied तो नहीं हो सकते. ये statement मुझे hyperbolic लगती है. इसलिए यहाँ जो है ना not one is dissatisfied, ये hyperbole है. पूरे नोट्स आपको नीचे मिल जाएंगे, आप स्क्रीनशॉट ले लेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा. ठीक है, फिलहाल आपको सुनना है अच्छी तरह से, कुछ चीजों को नोट डाउन करना है. नेक्स्ट, उसके बाद है ये हो चुका है नॉट वन इज रिस्पेक्टेबल और अनहैप्पी फॉर द होल अर्थ. मुझे ये भी हाइपरबोलिक स्टेटमेंट लगता है कि कोई भी रिस्पेक्टेबल नहीं है वहाँ. नॉट वन इज रिस्पेक्टेबल और अनहैप्पी ओवर द होल अर्थ. कोई भी एक रिस्पेक्टेबल नहीं का मतलब क्या होता है? हमारे सोसाइटी में देर आर फ्यू पीपल्स दे आर रिस्पेक्टेबल and there are other peoples they are not respectable. So we have a different class of a peoples wherein we have a respectable people and we have a don't respectable people. aisa hai hamare society mein ek class bana hua hai. there is a class, two classes like lower and upper. is tarah ke lower aur upper classes animals mein nahi hai. they are all live in one class. wo ek hi class mein rehte hain, isliye respectable sabhi log hai wahan, aisa unka kehna hai. aur over the earth unhappy koi nahi hai, matlab everybody is happy. सभी लोग हैप्पी है. मुझे ये भी हाइपरबोलिक स्टेटमेंट लगती है क्योंकि सभी लोग हैप्पी रहना इम्पॉसिबल है. कभी ना कभी आप अनहैप्पी होते हो. तो दिस स्टेटमेंट इज आल्सो हाइपरबोलिक. यहाँ पे भी हाइपरबोल को यूज किया गया है. सो दे शो देयर रिलेशन टू मी एंड आई कैन एक्सेप्ट दिस. तो वो एनिमल्स इस तरह से कि वो मेरे साथ रिलेशनशिप दिखा रहे हैं और मैं उनको एक्सेप्ट भी किया है अभी. दैट इज व्हाई आई वांट टू बी विद एनिमल्स, ऐसे उनका कहना है. उसके बाद दे ब्रिंग मी टोकन ऑफ माई सेल्फ. ये बहुत इंपॉर्टेंट सेंटेंस है दोस्तों. जो यहाँ सेंटेंस दिया गया है ये बहुत इंपॉर्टेंट है. दे ब्रिंग मी टोकन ऑफ माई सेल्फ. टोकन का मतलब क्या होता है ये बहुत समझना जरूरी है. टोकन का मतलब यहाँ बोलना है कि इंसानों में जो क्वालिटीज है ना, क्वालिटीज को एक टोकन के रूप में लिया गया है, ऐसे एक पैकेज के रूप में लिया गया है. कौन सी क्वालिटीज? सिंप्लिसिटी है, इनोसेंस है, ऑनेस्टी है. ये जो क्वालिटी इंसानों में थी ना, तो वो अभी एनिमल्स के पास चली गई है और उन्होंने हमारे जैसी क्वालिटी हमें दिखाई है. दे ब्रिंग मी टोकन ऑफ माई सेल्फ. ऐसे दे इनविंस का मतलब शो. वो मुझे दिखा रहे कि भाई ये है इंसानियत जो हमारे पास आई है, पहले आपके पास होती थी. लाइक देम प्लेनली इन देयर पोजिशंस. पोजिशन का मतलब अभी उनके पास है. यू नो दैट टोकन इज बिलोंग टू देम. अरे यार, इंसानों वाली क्वालिटीज एनिमल के पास कैसे गई?
कैसे गई, ये बहुत बड़ा क्वेश्चन है, ये आगे जाके वो बता रहे हैं। आई वॉन्डर्ड वेयर दे दोस टोकन्स, वेयर दे गेट दोस टोकन्स। मुझे तो आश्चर्य लग रहा है कि उनके पास ये टोकन आए कहां से। दीज आर द टोकन्स, दीज आर द क्वालिटीज बिलोंग्स टू द ह्यूमन बींग। हाउ डिड दे गेट, उनको कैसे मिली यार ये इंसानियत, उनको कैसे मिली, ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। आई वॉन्डर्ड वेयर दैट गेट दोज यू नो टोकन्स। Did I pass that way huge times ago and negligently drop them? क्या मैंने बहुत सालों पहले उनको दे दिया, वो इंसानियत उनको दे दी मैंने बहुत सालों पहले, या फिर negligently, unawarely वो मेरे हाथ से drop हो गई, वो जो humanity है, जो token है humanity का, वो human being से animal के पास चला गया, शायद negligently drop गिर गया होगा कहीं और उनको मिला है। ये बहुत ही satirical और humorous way में बताया गया है, लेकिन बहुत deep meaning है इसका। जब इंसानों ने इंसानियत को गमाया है, उस वक्त एनिमल्स के पास वो इंसानियत आई है, और इसीलिए पोएट लगता है कि अभी इंसानों में मैं रहने वाला नहीं हूं, या मुझे इंसानों में रहने लायक जगह नहीं लगती है, मुझे लगता है कि एनिमल्स आर बेटर देन ह्यूमंस। इतना डीप मीनिंग यहाँ बताया गया, शायद इसलिए भी बताया गया हम कि वी आर ऑल सो करप्ट नाउडेज, वी आर सो करप्ट, वी आर सो डिसऑनेस्ट, ओके, and we are not doing our duty properly, we are not showing sympathy, empathy towards the society, and somehow we lost our sensitivity. ye bahut sare aspect hai, shayad iske karan lagta hai ki humans ke beech poet nahi rehna chahte aur wo rehna chahte animals ke sath. poem bahut easy hai samajhne mein, aur poem ka meaning usse bhi zyada easy aur deep hai shayad. to aapko ye poem samajh mein aa chuki hongi, agar aapko ye poem mein samajh mein aa chuki hai तो प्लीज कमेंट में आप प्लीज लिखिए कि आपको पोएम कितने लेवल तक ये समझ में आ चुकी है, ठीक है। इसका एक्सरसाइज का वीडियो मैं नेक्स्ट बार बनाऊंगा, और वो नेक्स्ट वीडियो आप एक्सरसाइज का आप देख सकते हैं। थैंक यू सो मच, थैंक्स अ लॉट।